किसी मंदिर में जाके घंटा बजाते हैं, आपने सुना होगा लोग कहते हैं कि जाते वक्त घंटा बजाना चाहिए, लौटते वक्त नहीं बजाना चाहिए। इफ यू माइट बी नोइंग दिस, मेरे को नहीं पता, लेकिन ऐसा क्यों? when you वो लोग enter the एंटर मंदिर, के टाइम ही बजाते हैं। yes, when you enter the मंदिर you should put ऐसा घंटा, और जब आप लौट के आ रहे हैं तब नहीं बजाना चाहिए। उसके पीछे तो इतनी बड़ी साइंस है। आप जब घंटा बजाते हैं तब 528 हर्ट्ज का साउंड प्रोड्यूस होता है, 5 to 8 हर्ट्ज का टन के बाद आती है ना, विच गिव्स यू फोकस एंड कामनेस। आप घंटा बजा के बाद देखना, आपका माइंड कहीं डिस्ट्रैक्ट नहीं होगा, आप कंप्लीटली भगवान से कनेक्ट हो जाते हो उस टाइम। आपका माइंड कहीं डिस्ट्रैक्ट नहीं होगा, घर में क्या हो रहा है, बाहर क्या हो रहा है, ऑफिस में क्या हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा होता।